तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक पोर्टेबल एसी है। इस पोर्टेबल एसी में एक सामने वाला भाग है। इस सामने वाले भाग में आपको ग्रिल दिखाई दे रहा होगा और ग्रिल के जस्ट ऊपर में आपको डिस्प्ले दिखाई दे रहा होगा और डिस्प्ले में 22 नज़र आ रहा है, यानी कि वर्तमान समय में ये एसी 22 टेम्परेचर पर चल रही है। और यहाँ पर देखिए ये जो इसका बायां वाला साइड है इसमें आपको नज़र आ रहा होगा जो ऊपर वाला साइड होता है ये होता है हमारा एवापोरेटर का और जो नीचे वाला साइड होता है कंडेंसर का होता है। और इसी कंडेंसर के आसपास से ये मोटी वाली पाइप निकल करके इस विंडो के माध्यम से बाहर जाती है ताकि कंडेंसर की हीट को बाहर भेजा जा सके। और यहाँ पर नीचे में आप एक पाइप देखेंगे, इस पाइप के माध्यम से एवापोरेटर से टपका हुआ पानी इस बाल्टी में गिराया जाता है। इसका स्पेसिफिकेशन आप पढ़ सकते हैं।